सुबह जल्दी उठकर खेत जोतने आए तेजाजी को दोपहर ढलने पर भूख लगने लगी। भाभी बड़े देर से खाना लाई थी। तेजाजी ने नाराजगी जाहिर की तो भाभी ने ताना दिया, आपकी परणाई पत्नी तो पनेर बैठी है, उसे ले आओ, वो जल्दी खाना ले आएगी। यह ताना तेजाजी के घाव कर गया। तेजाजी अपनी माता के पास गए और बोले, माता, मुझे पत्नी को लेने जाना है, मेरी भाभी ने मुझे कड़वे बोल बोले हैं। माता के समझाने पर नहीं समझने पर तेजाजी को पनेर जाने से पहले बहन राजल को घर लाने का आदेश दिया।